तो हेलो दोस्तों, ये गाड़ी है मारुति सुजुकी का वैगनर। इसका फॉल्ट है कि ये गाड़ी ख़राब रोड पर जाने पर कड़र कड़र की आवाज़ आ रहा है। तो सारा चीज़ चेक किया, चेक करने के बाद अभी पता चला कि इसका जो स्टीयरिंग बॉक्स है ये वाला पूरा सेट फॉल्ट इसी में है। तो इसे खोल लेता हूँ, खोल के आपको दिखाता हूँ। इसे खोलने के लिए ये पूरा सेट नीचे उतारना होगा। इसके लिए आपका यहाँ पर बोल्ट है, ये बोल्ट खोलना है, ये वाला बोल्ट खोलना है, और ये आर्म का जो ये बोल्ट है ये भी खोलना है। यहाँ पर भी खोल लेना है दोनों साइड से, और अंदर से खोलना है इसका ये जो स्टीयरिंग का ये कॉलम है। ये जो कोरस है यहाँ पर खोलना होगा, तब नीचे से उतर जाएगी। तो खोल के आपको दिखाता हूँ। तो भाई इसका ये बॉक्स पूरा डेड है, ये नहीं चलेगा। एक तो इसका ये बेयरिंग ख़राब है, ये बेयरिंग ख़राब है, इसका डंपर किट ख़राब है, रेक बुशिंग ख़राब है, ये बॉल जॉइंट की हालत देख सकती है। इसका एन भी ख़राब है, एकदम डेड है, पूरा डेड। इस साइड भी उसी तरह है, बहुत प्ले आ गया। तो इसे रिपेयर करने से अच्छा होगा कि इसे बदलना ही बेटर होगा। तो इसके लिए मैं नया लेके आया MGP का, ये रहा। 8,450 रुपये इसका दाम है, MGP का है, जेन्युइन। तो इसे फिटिंग करता है अभी। तो भाई फिटिंग करना हो गया। ये जो फेंडर लाइनिंग है ये नया लगाया है। जब ये फिटिंग कर रहा था मैं, ये फेंडर लाइनिंग, तो यहाँ पर फिटिंग नहीं आ रहा था अच्छे से। तो मैंने चेक किया कि यहाँ पर जो दो पोस्ट लगा होता है यहाँ पर, इस तरफ से दो पोस्ट, वो नीचे लगकर अंदर चला गया था। तो फिर से बम्पर खोलकर उससे रिपेयर किया। अभी ले जा रहा है अलाइनमेंट कराने के लिए। इस से नया लगा दिया।